Assalamu alaikum students, I hope you all fine. So in this lecture I will teach you about the molecular phylogenetics. It will be a part 2 of phylogenetics. As already told you about the phylogenetic in the part 1, and in the part 1 I taught you about the basics of phylogenetics. And I taught you about the how's the phylogenetic tree look like and what's the difference between the rooted and unrooted tree. So if you missed that part, please go and watch that first, then visit this one. Okay, let's start it here. Molecular phylogenetics, why? The one thing I wanted to clear here, in the previous lecture I taught you about the data, like what kind of data you can use if you want to construct the phylogenetic tree. I told you about the three types of data. The first one is morphological data, the second one is biochemical data, and the third one is molecular data. And I already told you the reason in the previous lecture why we prefer the molecular data over the other types of data. So here in this lecture we will fully focus towards the molecular data. अगर हम फाइलोजेनेटिक्स में किसी भी डेटा की बात करें तो आपने माइंड में रखना है कि वो मोलेक्युलर डेटा होगा, एंड द मोलेक्युलर डेटा कैन बी इन द फॉर्म ऑफ डीएनए, आरएनए और प्रोटीन. ओके, सो व्हाई द मोलेक्युलर फाइलोजेनेटिक्स, व्हाई वी यूज द मोलेक्युलर फाइलोजेनेटिक्स. सो देयर आर सम रीजंस. द फर्स्ट वन, इफ यू वांट टू फाइंड द एवोल्यूशनरी ट्राइज बिटवीन द ऑर्गेनिज्म देन यू यूज मोलेक्युलर फाइलोजेनेटिक्स. इट मींस इफ यू वांट टू एनालाइज the changes occurring in the different organism during the evolution, so you can go for the phylogenetic. Phylogenetics can help you. Second reason, if you want to understand the relationships between an ancestral sequence and its descendants, then phylogenetics can help you. In the previous lecture I told you that we have a common ancestor and we have so many descendants of that common ancestor. And if we want to see the relationship between that one common ancestor and its many descendants, then we can see this relationship by using the phylogenetics. The third reason, if you want to estimate the time of divergence between a group of organisms that share a common ancestor. Suppose आपके पास एक organisms का group है, and वो organism के group का ancestor जो है वो एक है, common है. और अगर आप देखना चाह रहे हो कि उस ऑर्गेनिज्म ग्रुप ऑफ ऑर्गेनिजम्स में से कौन से ऑर्गेनिजम्स जो हैं वो अपने कॉमन इंसेस्टर से बहुत जल्दी डाइवर्ज हो गए हैं और कौन से जो बहुत लेट डाइवर्ज हुए हैं, तो ये डाइवर्जेंस टाइम हम फाइलोजेनेटिक्स में एस्टिमेट कर सकते हैं, कैलकुलेट कर सकते हैं. और ये डाइवर्जेंस और डाइवर्जेंस टाइम इन सब का मैं आपको पिछले लेक्चर में समझा चुकी हूँ. ओके, सो आई थिंक आपको क्लियर हो गया होगा व्हाई वी यूज़ द मॉलिक्यूलर फाइलोजेनेटिक्स. Let's move. Okay, how to make a unrooted tree rooted? In the previous lecture I told you the difference between rooted and unrooted tree, but here I wanted to let you know that how can you make unrooted tree rooted. And I told you that why the in the previous lecture I taught you why the rooted tree are better than unrooted tree. So in this lecture I will teach you why how can you make the unrooted tree rooted. So you can use two ways. The first one, if you can add, if you will add a outgroup in the tree, then an unrooted tree can be rooted. As you can see here, this is an unrooted tree. अगर हम इस unrooted tree में एक outgroup जो है वो add कर दें, तो ये unrooted tree क्या बन जाएगा? Rooted tree बन जाएगा. ये root, outgroup, इन सब का मैं आपको पिछले lecture में बहुत अच्छे से समझा चुकी हूँ, इसलिए आप सबसे पहले वो lecture देखें, उसके बाद इस पे move करें, ठीक है? Okay, this is an unrooted tree. If we add the outgroup kangaroo in this unrooted tree, तो ये इस तरह से rooted tree बन जाता है, this one. और outgroup जो हम add करते हैं उसका मैंने आपको phylogenetic tree में बताया था कि यहाँ पर हमारी root कौन सी है इस tree में. सबसे पहले तो आप यहाँ पर आपको root पता होना चाहिए कि हमारी इस tree में root कौन सा है. So this is a root, this one is a root. ये हमारी root क्यों है? क्योंकि यहाँ से हमारा ट्री जो है वो दो साइड्स पे स्प्लिट हो रहा है. द वन साइड इज़ हियर, द वन साइड इज़ द अनदर साइड इज़ दिस वन. सो दिस वन इज़ आवर रूट.
और जो आउट ग्रुप होता है वो हमेशा आपकी रूट से निकलना चाहिए। अगर तो वो हमारे रूट से निकल रहा है तो दैट्स मीन दैट्स अ गुड आउट ग्रुप। और अगर आपका आउट ग्रुप, आप जो फाइलोजेनेटिक ट्री को जब कंस्ट्रक्ट करोगे वहाँ पर आपने कोई भी आउट ग्रुप अपने लिए चूज़ किया है, अगर वो इसके यहाँ रूट से सपोज नहीं निकल रहा, तो इसका मतलब है आपको आउट ग्रुप वो ठीक नहीं है, आपको चेंज करने की ज़रूरत है। तो आप इस तरह से डिफरेंट आउट ग्रुप्स जो है वो ट्राई करेंगे। ओके, द सेकेंड वन, सेकेंड वे विच यू कैन यूज़ टू मेक अनरूटेड ट्री रूटेड, दैट्स अ मिड पॉइंट रूटेड। सपोज आपके पास ये एक अनरूटेड ट्री है, अगर आप इसका मिड पॉइंट जो है वो कैलकुलेट कर लो तो आप इसको क्या कह सकते हो कि इसको आप रूटेड बना सकते हो। बट दिस वे, ये वाला जो मेथड है ये इतना रिलायबल नहीं है, क्योंकि इसमें आपने देखा है कि ई हमारे पास क्या है, एज अ आउट ग्रुप हमें यूज़ किया हुआ है, बट वो यहाँ पर इसकी रूट से, यहाँ पर लाइक के इसकी रूट से जो है वो नहीं निकल रहा। ये टोटल इसके साथ जाकर, इसकी जो हमारा ग्रुप ऑफ ऑर्गेनिजम्स है उसके साथ जाकर क्लेट पे जो है वो इंसेस्ट्री जो है वो शेयर कर रहा है। जब भी हमने किसी अनरूटेड ट्री को रूटेड बनाना होता है, तो प्रेफरेबल वेज टू ऐड एन आउट ग्रुप। और आउट ग्रुप का मैंने आपको बताया था पिछले लेक्चर में भी कि आपको आउट ग्रुप का कैसे पता चलेगा कि आपका आउट ग्रुप जो है वो ठीक है कि नहीं, अगर आपने ठीक आउट ग्रुप जो है वो चूज़ किया है कि नहीं। अगर वो आपकी रूट में से, रूट नोड में से अगर निकल रहा है तो इट मीन्स दैट वन इज़ अ करेक्ट वन, यू कैन यूज दैट। आई होप कि आपको समझ आ गई होगी कि आप एक अनरूटेड ट्री को रूटेड कैसे बना सकते हो। ओके, द नेक्स्ट थिंग, रिलेशनशिप्स ऑफ फाइलोजेनेटिक एनालिसिस एंड सीक्वेंस एनालिसिस। नाउ यू विल सी दैट व्हाट्स अ रिलेशनशिप बिटवीन दीज टू थिंग्स। सबसे पहले तो ये है कि अगर मैंने आपको बताया था कि आप फाइलोजेनेटिक ट्री जो है या फाइलोजेनेटिक एनालिसिस है वो कैसे करेंगे, अगर आपके पास सीक्वेंस होगा, मोलेकुलर सीक्वेंस होगा ATGC के फॉर्म में या अमीनो एसिड के फॉर्म में, देन ही आप उसका क्या फाइलोजेनेटिक या एवोल्यूशनरी स्टडी कुछ भी है वो एनालिसिस वगैरह परफॉर्म कर सकते हैं। सपोज वी हैव अ टू सीक्वेंस इन टू ऑर्गेनिजम्स डेट आर वेरी सिमिलर। सपोज हमने ये दो सीक्वेंसेस जो हैं ये दो डिफरेंट ऑर्गेनिजम्स में से है, और हमें पता है वो ऑर्गेनिजम जो ये दोनों एक दूसरे से लाइक वेरी सिमिलर, दे आर वेरी सिमिलर, एंड वी एज्यूम डैट दे हैव ड्राइव फ्रॉम वन इंसेस्टर। और हम यहाँ पर ये एज्यूम करते हैं कि ये दोनों ऑर्गेनिज्म जो हैं ये इनका जो इंसेस्टर है वो कॉमन है। देन सपोज हम इनकी यहाँ पर सीक्वेंस अलाइनमेंट हमें बताएगा कि यहाँ पर इनका कंजर्व पार्ट कौन सा है, अब इनकी जो भी लाइक एवोल्यूशनरी जो भी रिलेशनशिप वगैरह पता चलेगा, इनके सीक्वेंस से पता चलेगा। ओके, लेट मी एक्सप्लेन इट हेयर। यहाँ पर जब हम अलाइनमेंट करेंगे इन दोनों सीक्वेंस का, तो अलाइनमेंट हमें बताएगी इनमें से कौन सा पार्ट जो है वो कंजर्व्ड है। कंजर्व का मतलब है कौन सा सेम है जो कि चेंज नहीं होता, कौन सा पार्ट जो है जहाँ पर कोई वेरिएशन नहीं आती। द फर्स्ट बेस पेयर ए जो है वो ए के साथ मैच कर रहा है, इट्स ओके, डेट्स वाई ए इज़ हेयर। सेकेंड ए, सेकेंड पोजिशन ए इज़ मैच विद हेयर, वाई द डेट्स वाई द ए इज़ हेयर। जी जी के साथ मैच कर रहा है, डेट्स वाई द जी इज़ हेयर। सो ए मैच विद ए, द ए इज़ हेयर, बट एट दिस पॉइंट हेयर इज ए एंड देयर इज जी। सो वी कैन राइट द बोथ बेसिस एंड इट शोज के यहाँ पर न्यूक्लियोटाइड का डिफरेंस आ गया है, सब्स्टिट्यूशन आ गई है। द ट्री द टी इज़ हेयर, द टी इज़ देयर, बट द सी इज़ हेयर, द टी इज़ देयर, डेट्स वाई वी रोट द बोथ बेसिस, विच शोज डैट हाउ मेनी चेंजेस। अगर अभी मैं आपसे पूछूं कि यहाँ पर कितने न्यूक्लियोटाइड की चेंजेस आई है इन दो सीक्वेंसेस में, तो कितने न्यूक्लियोटाइड की आई है, टू, द वन इज़ हेयर एंड सेकेंड वन इज़ हेयर। सो ये सीक्वेंस अलाइनमेंट जो है ये रिवील करेगा कि विच पोजिशंस आर कंजर्व फ्रॉम द इंसेस्टर सीक्वेंस, कि कौन सी पोजिशंस जो हैं वो कंजर्व्ड हैं। कंजर्व का मतलब है जिनमें कोई चेंज, कोई वेरिएशन नहीं आई इंसेस्टर सीक्वेंस से, कौन सी पोजिशन जो हैं वो कंजर्व्ड हैं। और फाइलोजेनेटिक्स में हमें कुछ भी एवोल्यूशनरी हिस्ट्री, उसका डाइवर्जेंस टाइम, कुछ भी हमारा पर्पज़ हो करने का, हम लोग अपना DNA, RNA या प्रोटीन का सीक्वेंस ही यूज़ करते हैं। उनको यूज़ करते हुए ही हम उनका एवोल्यूशनरी रिलेशनशिप या उनका डाइवर्जेंस टाइम, ये सारे काम करते हैं। और जब हमारे पास DNA, RNA या प्रोटीन किसी भी चीज़ की सीक्वेंस हो, तो सबसे पहले बिफोर द कंस्ट्रक्शन ऑफ द ट्री हम उन सीक्वेंसेस की अलाइनमेंट करवाते हैं, then we go towards the construction of phylogenetic tree. Okay, from a common ancestor sequence, two DNA sequences are diverged. Each of these two sequences start to accumulate nucleotide substitutions. The number of these mutations are used in molecular evolution analysis.
ये सेम इसका यही मतलब है कि अगर हमारे पास दो सीक्वेंसेस हैं, ये दो ऑर्गेनिज्म से हैं, इनका एंसेस्टर जो है वो सेम है, इनके दरमियान जो न्यूक्लियोटाइड चेंज हो गए हैं वो इसकी एवोल्यूशनरी हिस्ट्री को शो करेंगे। हम इन म्यूटेशंस को यूज़ करेंगे अपने मॉलिक्यूलर एनालिसिस के लिए। ओके, हाउ वी कैलकुलेट द डिग्री ऑफ डाइवर्जेंस? हम डिग्री ऑफ डाइवर्जेंस के डाइवर्जेंस किस लेवल की है वो हम कैसे कैलकुलेट कर सकते हैं? इफ़ टू सीक्वेंसेस ऑफ लेंथ एन डिफर फ्रॉम ईच अदर एट एन साइट्स, देन देयर डिग्री ऑफ डाइवर्जेंस इज बाई यूजिंग दिस फॉर्मूला। द एन शोज डैट कितने न्यूक्लियोटाइड का डिफरेंस आया है, पीछे जो हमने सीक्वेंसेस यूज किए हैं वहाँ कितने न्यूक्लियोटाइड का डिफरेंस आया था, टू का, डिवाइडेड बाई एन। एन मीन्स कि टोटल कितने न्यूक्लियोटाइड थे सीक्वेंस में, हम यहाँ वो पुट करेंगे, उनको मल्टीप्लाई करेंगे 100 के साथ फॉर परसेंटेज, देन वी कैन इजीली कैलकुलेट द डिग्री ऑफ डाइवर्जेंस। दिस इज अ वेरी वेरी इजी फॉर्मूला टू कैलकुलेट द डिग्री। ओके, द नेक्स्ट वन, आर फाइलोजेनेटिक ट्री ब्रांचेस ईदर बी स्केयर और अनस्केयर? ब्रांचेस का मैंने आपको समझाया था, ब्रांचेस क्या होती हैं फाइलोजेनेटिक ट्री में, ब्रांचेस किस चीज़ को कहते हैं। तो फाइलोजेनेटिक ट्री में हमारे पास ब्रांचेस दो तरह की हो सकती हैं, या तो स्केल्ड हो सकती हैं या अनस्केल्ड होती हैं। अब इनका मतलब क्या है, इन स्केल्ड ब्रांचेस देयर लेंथ आर प्रोपोर्शनल टू द एवोल्यूशनरी चेंज। स्केल ब्रांचेस में क्या होगा कि एवोल्यूशनरी चेंज जैसे जैसे आता जाएगा वैसे वैसे ब्रांच की जो लेंथ है वो कम या ज़्यादा होती जाएगी। किसी भी ट्री में अगर आप देखें कि ब्रांचेस की लेंथ एक जैसे डिफरेंस है उसकी लेंथ में एक दूसरे से, तो इसका मतलब है वो आपके पास क्या है, फाइलोग्राम है, और वो आपके एवोल्यूशनरी चेंज को रिप्रेजेंट कर रहा है। अगर आपकी ब्रांच की लेंथ जो है अनस्केल्ड है, तो इसका मतलब है ब्रांच लेंथ इज़ नॉट प्रोपोर्शनल टू द नंबर ऑफ चेंजेस। अनस्केल्ड ब्रांचेस जो हैं वो कभी भी आपको एवोल्यूशनरी चेंज के बारे में नहीं बताएंगी, और इस तरह की ट्री को हम क्या कहेंगे, क्लेडोग्राम कहेंगे। यहाँ पर मैं आपको दिखाती हूँ, यहाँ देखिए ये क्लेडोग्राम है। यहाँ पर मैंने आपको बताया था कि यहाँ नोड है, नोड में से जब वो दो पार्ट्स में स्प्लिट होती है तो ये लाइंस जो हैं किसको शो कर रही हैं, ब्रांचेस को शो कर रही हैं। तो इस नोड से, ये वाले पॉइंट से कितनी ब्रांचेस निकल रही हैं, वन ए और बी जिसका सेकेंड वन। सो यहाँ पर इनकी जो लेंथ है इन दोनों ब्रांचेस की सेम है, इट मीन्स ये इनकी एवोल्यूशनरी टाइम के बारे में कुछ भी नहीं बता रहे हैं। तो इसका मतलब है ये क्या है, क्लेडोग्राम है। ये क्लेडोग्राम जस्ट रिप्रेजेंट कर रहा है कि ए और बी एक दूसरे के ज़्यादा क्लोज हैं, सी और डी एक दूसरे के ज़्यादा क्लोज हैं, लेकिन एक दूसरे के कितने ज़्यादा क्लोज हैं ये नहीं बता रहा, लाइक इनका डाइवर्जेंस टाइम नहीं बता रहा उनके एंसेस्टर से। बट इन द फाइलोग्राम यू कैन सी के ये इनका कॉमन एंसेस्टर है, स्पीशी ए और स्पीशी का कॉमन एंसेस्टर कहाँ पर है ये। अब यहाँ से हम इनकी ब्रांचेस की लेंथ आपने देखा होगा यहाँ पर वेरी कर रही है, तो यहाँ पर इस लेंथ से हम इजीली अंदाज़ा लगा सकते हैं कि इनके कॉमन एंसेस्टर यहाँ पर है, तो ये स्पीशी ए जो है वो बहुत ज़्यादा डाइवर्ज हो गई है किससे, अपने यहाँ एंसेस्टर से, और ये वाली स्पीशी जो है वो लेस डाइवर्ज हुई है किससे, अपने कॉमन एंसेस्टर से। और लास्ट लेक्चर में मैंने आपको बताया था कि अगर आपने ट्री का कॉमन इन सब स्पीशीज, हमारे पास कितनी स्पीशीज़ हैं, ये ए बी सी डी ई, ये जितनी भी स्पीशीज़ हैं इन सबको हम क्या कहते हैं, स्पीशीज़ ऑफ इंटरेस्ट आप बेशक कह सकते हैं, ठीक है। इन स्पीशीज़ ऑफ इंटरेस्ट का कॉमन इंसेस्टर कहाँ पर जाकर बनेगा, यहाँ पर। और आप यहाँ देख रहे हैं जो स्पीशी ई है वो टोटली यहाँ पर इसकी बेस, इसके रूट यहाँ पर इसके कॉमन इंसेस्टर से निकल रही है, तो आपको इजीली देख के पता चल जाएगा कि यहाँ पर, सपोज अगर मैं आपसे पूछूँ कि इस ट्री में आउट ग्रुप कौन सा है, तो आप कैसे बताएंगे, आप यहाँ पर देखेंगे रूट से जो भी ब्रांच निकल रही होगी तो आप उसको क्या बोलेंगे, ये हमारा आउट ग्रुप है। आपने देखा होगा हमारी स्पीशीज ऑफ इंटरेस्ट ए बी सी डी इस साइड पे हैं, जब हमारी ये वाली कॉमन इंसेस्टर जो है, हमारी रूट जो है वो स्प्लिट हुई तो ये टू पार्ट्स में हुई है, यहाँ से एक तरफ से आउट ग्रुप और दूसरी साइड पे हमारी क्या है, स्पीशीज ऑफ इंटरेस्ट, जिनका कोई भी हम एवोल्यूशनरी टाइम या कोई भी हिस्ट्री वगैरह चेक करना चाह रहे हैं। ओके, आई होप कि आपको इन दो चीज़ों की समझ आ गई होगी। यहाँ पर आप देख सकते हैं ये स्पीशीज सी और डी, इन दोनों का कॉमन इंसेस्टर यहाँ पर है, ठीक है। तो आपने देखा होगा कि कॉमन इंसेस्टर से जब सी और डी दो स्पीशीज़ जो हैं वो डाइवर्ज हुई तो कितनी डाइवर्ज हुई। लास्ट लेक्चर में भी मैंने आपको समझाया था कि हमेशा कॉमन इंसेस्टर से दो स्पीशीज़ जो हैं वो डाइवर्ज होती हैं, और डाइवर्ज का मतलब होता है कि कॉमन पॉइंट से दो चीज़ें जो हैं स्प्लिट, कॉमन पॉइंट का स्प्लिट हो जाना दो चीज़ों में, दो वेज में, वो क्या होती है, डाइवर्जेंस। और यहाँ पर अगर हमें लेस और मोर डाइवर्जेंस का बताना हो तो आप कहेंगे कि जो स्पीशीज सी है वो लेस डाइवर्ज हुई है क्योंकि इसकी ब्रांच की लेंथ जो है वो कम है, तो हम कहेंगे ये लेस डाइवर्ज हुई है किससे,
अपने कॉमन एंसेस्टर से, और स्पीशीज डी जो है वो मोर डाइवर्ज हुई है किससे, अपने कॉमन एंसेस्टर से, क्योंकि इसकी ब्रांच लेंथ जो है वो ज़्यादा है. दिस इज सिंपल डिफरेंस. ओके दिस नेक्स्ट मूव टूवर्ड्स दी देर आर टू टाइप ऑफ द ट्री, बाइफर्केटिंग एंड मल्टीफर्केटिंग. एज यू नो दी बाय रिप्रेजेंट्स टू. सो इन दी bifurcating tree has maximum two descendants arising from each of their interior node. यहाँ पर आप देख सकते हैं ये interior node है, यहाँ से कितने descendant निकल रहे हैं. ये interior node किस चीज़ को represent कर रही है कि यहाँ पर इस point पे इनका common ancestor है. किस किस का common ancestor है, species A का और species B का. तो हम कह सकते हैं कि इस common node से कितने species जो हैं, कितने descendants निकल रहे हैं, दो. तो अब इस पर tree को हम क्या बोलेंगे, bifurcating tree. और इफ़ द क्लेरीज लुक लाइक दिस, और इस सारे को मैंने आपको क्या बताया था, इसको क्या बोलते हैं, क्लेयर. और अगर हमारे पास क्लेरिंग पैटर्न इस तरह से होगा, लाइक यहाँ पर हमारे पास एक नोट है, यहाँ से कितनी स्पीशीज जो है हमारे, कितने पॉइंट जो हैं राइज हो रहे हैं यहाँ पे. दिस वन इज़ हेयर वन एंड हेयर इज़ टू. बट आगे ये वाली नोट अगेन सेपरेट होकर क्या बना रही है, डिफरेंट जो है वो लाइक डिसेंडेंट्स में कन्वर्ट हो रही है. और यहाँ पर भी यहाँ से रूट से आपको एक और क्लेयर जो है वो अराइज हो रहा है. तो इसको हम क्या बोलेंगे, क्या है, मल्टीप्लिकेटिंग ट्री. ओनली द फ्रॉम द वन नोड, फ्रॉम द वन नोड टू आर राइजिंग, ओनली द टू आर राइजिंग, देन वी विल से दैट इट इज़ बाइफर्केटिंग. यहाँ पर आप देख रहे हैं एक नोड है, इस नोड से बहुत ज़्यादा तीन, वन टू थ्री, थ्री स्पीशीज या थ्री डिसेंडेंट्स अराइज हो रहे हैं. तो उसको आपको क्या बोलेंगे, मल्टीप्लिकेटिंग. अगर आप जस्ट इस पॉइंट को फोकस करेंगे, इस क्लेट को और इस क्लेट को, तो आपको मल्टी और बाय दोनों का डिफरेंस समझ में आ जाएगा. ओके द नेक्स्ट वन इज पॉलीटॉमी. ये कोई ट्री की टाइप नहीं है, ये टर्म जो है मैं अभी आपको समझाना चाह रही थी, क्योंकि जब हम प्रैक्टिकल करेंगे तो उसमें आपको काफ़ी पॉलीटॉमी वाली टर्म्स जो हैं, ये पॉलीटॉमी नज़र आएगी. तो जब हम ट्री कंस्ट्रक्ट कर लेंगे तो उसको इंटरप्रेट भी तो हमें करना होगा ना. तो जब हम इंटरप्रिटेशन की तरफ जाएंगे तो आपको पहले से पता चल जाएगा कि यहाँ पर अगर ये इशू आ रहा है तो ये पॉलीटॉमी है या कौन सा इशू है. ठीक है, अच्छा पहले देखते हैं पॉलीटॉमी क्या है. व्हाट्स अ पॉलीटॉमी, द पॉलीटॉमी इज अ टर्म फॉर एन इंटरनल नोड ऑफ क्लेडोग्राम दैट हैज मोर देन टू इमीडिएट डिसेंडेंट्स या सिस्टर टैक्सा. यहाँ पर हमारी एक नोट है, ये वाली नोट है, यहाँ से अगर सिर्फ दो स्पीशीज जो हैं वो सपोज करें दो डिसेंडेंट्स कॉमन या इंटीरियर नोड से अराइज हो रहे हों, तो उनको हम क्या कहते हैं, सिस्टर टैक्सा बोलते हैं, या फिर उसको बाइफर्केटिंग ट्री हम लोग बोल देते हैं. बट अगर हमारी ये जो कॉमन क्लेड कॉमन नोड है, अगर उससे दो से ज़्यादा, यहाँ पर थ्री है ना, थ्री डिसेंडेंट्स जो हैं वो अराइज हो रहे हैं और इमीडिएटली ये जो हैं अराइज हो रहे हैं, तो इसको हम क्या बोलेंगे, ये क्या है, पॉलीटॉमी. अच्छा पॉलीटॉमी का क्या मतलब होता है, जब भी इस तरह का आपने कैसे कहीं देखें, यहाँ पर भी यहाँ पर कॉमन नोट है और यहाँ से कितनी जो डिसेंडेंट्स हैं अराइज हो रहे हैं, जस्ट टू, देन इट इज़ गुड. बट यहाँ पर सपोज यहाँ पर एक कॉमन नोट है और यहाँ से अगर तीन ऑर्गेनिज्म जो हैं वो डिसेंडेंट्स जो हैं वो इमीडिएटली जो है अराइज हो रहे हैं, तो इसका मतलब है यहाँ पर आप कह सकते हैं ये क्या है, पॉलीटॉमी. ओके पॉलीटॉमी का मतलब होता है कि हमारे पास जब हम ट्री कंस्ट्रक्ट कर रहे थे तो हमारे पास इतना इनफ डाटा नहीं था कि वो बता सकता कि पी क्यू आर में से तीनों में से कौन एक दूसरे के ज़्यादा एक दूसरे से ज़्यादा लाइक क्लोजली रिलेटेड है. पी क्यू और आर की इन्फॉर्मेशन हमारे पास इतनी इनफ नहीं थी कि हमें पता चलता कि पी क्यू और आर में से कौन सा क्लोजली रिलेटेड है, कौन सा डिस्टेंटली रिलेटेड है. तो इसलिए पी क्यू आर को जब ट्री बिल्ड किया सॉफ्टवेयर ने तो इन तीनों को एक ही क्लेड पे रख दिया. ठीक है, दिस इज़ अ पॉलीटॉमी. ओके इन कंट्रास्ट एनी नोड दैट हैज़ ओनली टू इमीजिएट डिसेंडेंट्स इज सोल्ड टू बी द इज सेट टू बी द रिजॉल्व. तो इसमें यह है कि अगर आपको इस तरह का क्लेड मिले, एक नोड से जस्ट टू डिसेंडेंट्स निकल रहे हो, तो इसका मतलब है ये कम्प्लीटली रिजॉल्व्ड है. रिजॉल्व का मतलब है कि यहाँ पर हमारे पास इनफ डेटा था, उसने एस ओ टी का इजली रिलेशनशिप बताया कि एस ओ टी एक दूसरे के क्लोज रिलेटेड है. बट अगर हमारे पास इस तरह का केस आ जाए जहाँ पर दो से ज़्यादा स्पीशीज एक ही क्लेड पर आपको नजर आए, तो इस एक ही क्लेड पर नज़र के आने का मतलब है कि उनका यहाँ पर अगर नोड भी सेम है, एक ही नोड से अगर वो निकल रहे हैं, तो इसका मतलब है कि पॉलीटॉमी है. उनके पीछे एक इनफ डेटा नहीं था हमारे पास और सॉफ्टवेयर को समझ नहीं आ रही थी. क्यों नहीं समझ आ रही थी कि वो इनका क्या रिलेशनशिप शो करे,
क्योंकि हमारे उसके पास उसको उस डेटा में हमारे उसके पास एक इनफ डेटा नहीं था जो कि डिस्क्राइब करता कि इनके दरमियान कौन सी चेंजेस हैं या किस तरह का एवोल्यूशनरी रिलेशनशिप हो सकता है. ओके, द नेक्स्ट वन इज ओवरऑल वी रेफर टू द क्लेरोग्राम इन विच ऑल इंटरनल नोड्स आर रिजॉल्व एज फुली रिजॉल्व. अब यहाँ पर आप एक क्लेरोग्राम देख सकते हैं. यहाँ पे हमारे पास कॉमन नोड ये है, इस नोड से कितने हैं, सॉरी कॉमन नोड ये है, यहाँ से कितनी स्पीशीज अराइज हो रही हैं, टू, यहाँ से कितनी अराइज हो रही हैं, टू, यहाँ से कितनी अराइज हो रही हैं, टू. सो वी विल से डेट इट इज़ फुली रिजॉल्व. फुली रिजॉल्व मतलब ये जो भी डेटा, ये इसकी एवोल्यूशनरी जो भी हिस्ट्री है उसको फुली डिस्क्राइब कर रहा है. ओके, वेयर एज अ क्लेडोग्राम डेट हैज़ अ मिक्सचर ऑफ रिजॉल्व नोड्स एंड पॉलीटोमिस एज पार्शली रिजॉल्व. और ये वाला क्लेडोग्राम जिसमें यहाँ पर कोई पॉलीटोमी नहीं है बट इसकी ये वाली जो साइड है यहाँ पर हमें पॉलीटोमिस, पॉलीटोमिस यहाँ कैसे पता चलेगा, क्योंकि ये सेम नोड है और सेम नोड से दो से ज़्यादा डिसेंडेंट्स जो हैं वो अराइज हो रहे हैं, तो उसको हम कहेंगे पॉलीटोमिस है. तो इस तरह के क्लेडोग्राम को हम क्या बोलते हैं, पार्शली रिजॉल्व. ओके, उसके बाद द थर्ड वन, अ क्लेडोग्राम डेट इज कम्प्लीटली अनरिजॉल्व इज टर्म एट स्टार ट्री. ये हमारे पास स्टार ट्री है क्योंकि इसमें सारी के सारे डिसेंडेंट्स जहाँ कहाँ से हैं, कॉमन इंसेस्टर से. अब ये जो स्टार ट्री है आप इसकी तब देखकर कुछ बता सकते हैं कौन सी स्पीशीज जो है किससे ज़्यादा क्लोज है और कौन सी किससे डिस्टेंटली रिलेटेड है, कुछ भी नहीं बता सकते. तो इस तरह का ट्री जो होता है वो क्या होता है, स्टार ट्री. ओके, द नेक्स्ट वन इज रीजंस ऑफ पॉलीटोमिस. अब ये जो पॉलीटोमिस आती हैं इसकी क्या क्या रीज़न हो सकती हैं. एक तो मैंने आपको बताया अभी कि लैक ऑफ नॉलेज, हमारे पास फुली उसका नॉलेज नहीं है, स्पीशी का डेटा नहीं है. लाइक यूजिंग अ पॉलीटोमी मीन्स डैट वी डोंट हैव इनफ डेटा टू फिगर आउट हाउ दोज लिनेजेस आर रिलेटेड. बाय नॉट रिजॉल्विंग डैट नोड द साइंटिस्ट हु प्रोड्यूस अ फाइलोजनी आर टेलिंग यू नॉट टू ड्रॉ एनी कंक्लूजन एंड आल्सो टू स्टे ट्यून्ड. ऑफन गैदरिंग मोर डेटा कैन रिजॉल्व अ पॉलीटोमी. अब ये हमारे पास एक ट्री है, यहाँ पर आपने देखा होगा कि इनकी ये सेम नोट और सारी की सारे डिसेंडेंट्स जो हैं इस कॉमन नोट से निकल रहे हैं. कितने डिसेंडेंट जस्ट निकलने चाहिए एक नोट से, टू. अगर टू निकल रहे हैं तो इट्स मीन्स दैट्स ओके, बट अगर कॉमन नोट से हमारे पास दो से ज़्यादा डिसेंडेंट्स हैं तो हम कहेंगे ये पॉलीटोमी है. और ये पॉलीटोमी अब आपको कुछ भी नहीं बता रही, क्या ये बता रही है कि ए बी के क्लोज है. इसमें तो ऐसे ही बता रही है कि ए बी सी डी ये सारे एक दूसरे के क्लोज हैं. अगर सारे एक दूसरे के क्लोज हैं तो कोई ऐसा तो होना चाहिए ना, ये डिफरेंट स्पीशीज हैं, कोई स्पीशी एक स्पीशी के बहुत करीब होगी और थोड़ी सी कोई दूसरी थोड़ी सी दूर होगी और कोई इनमें से कोई थोड़ी सी और दूर होगी. एवोल्यूशनरी रिलेशनशिप तो इसी तरह से होता है ना. बट ये जो क्लेडोग्राम है ये तो हमें कुछ भी नहीं बता रहा, तो इसका मतलब है हमारे पास लैक ऑफ नॉलेज है उन स्पीशीज़ का और हम कोई भी कंक्लूजन ड्रॉ नहीं कर सकते. अब इसको देखकर मैं आपसे बोलूँ कि गिव मी एनी कंक्लूजन, सो यू कांट ड्रॉ एनी कंक्लूजन. ओके, अनटिल अनलेस यू गेदर मोर डेटा, अगर आप इसके बारे में मोर डेटा जो है वो कलेक्ट कर लोगे देन आप इन पॉलीटोमिस को, सच काइंड ऑफ पॉलीटोमिस कैन बी रिजॉल्व. ओके, सिक्स आर शोन बिलो, ओनली मोर डेटा कैन हेल्प अस डिसाइड विच इज मोस्ट एक्यूरेट रिप्रेजेंटेशन ऑफ रिलेशनशिप बिटवीन ए बी सी एंड डी. विच सिक्स आई विल शो यू दिस सिक्स. हमारे पास कितनी स्पीशीज ऑफ इंटरेस्ट थी, ए बी सी डी ई, फाइव. अब हमें यहाँ पर सारी की सारी पॉलीटोमीज आ रही है, वी डोंट नो विच वन इज़ डिस्टेंटली और विच वन इज़ क्लोजली रिलेटेड. तो अब हम क्या करेंगे, हम इमेजिन करेंगे कि हमारे पास ट्री जो है इस तरह से बन सकता है. फर्स्ट ट्री हमने इमेजिन किया, फर्स्ट ट्री कुछ इस तरह का हो सकता है जिसमें ए और ए बी एक दूसरे के क्लोजली रिलेटेड हैं और यहाँ पर डी और ई एक दूसरे के क्लोजली रिलेटेड हैं और अब डी और ई मिलके किसके क्लोज हैं, सी के. अब देखें ए और बी किस से दूर हैं, डी और ई से. लाइक ए और बी जो हैं वो डिस्टेंटली रिलेटेड हैं किससे, डी और ई से. और डी ई और सी ये सब मिलकर किससे डिस्टेंटली रिलेटेड हैं, ए और बी. ये ट्री कुछ ना कुछ तो बता रहे हैं ना कौन सा क्लोजली है और कौन सा डिस्टेंटली है. ये सारे ट्री हम एज्यूम कर रहे हैं क्योंकि हमारी पॉलीटोमी आई है, तो अब हम क्या एज्यूम कर रहे हैं कि ट्री इस तरह का भी बन सकता है, इस तरह का भी. तो हमारे पास सिक्स पॉसिबल वेज हैं सोचने के कि लाइक ट्री इस तरह से हो सकता है. अच्छा, सेकेंड ट्री में क्या हो सकता है, अब हम कह सकते हैं कि ए और बी ओके क्लोजली रिलेटेड, यहाँ पर डी और ई क्लोज है, तो यहाँ हम इमेजिन करेंगे सपोज सी और डी क्लोज हैं एक दूसरे के. अब ये दोनों मिलके किसके क्लोज हैं, ई के. सो इन थर्ड केस वी कैन से डैट बी सी डी ई एक दूसरे के क्लोजली रिलेटेड हैं बट ए से क्या है, ये सब के सब डिस्टेंटली रिलेटेड हैं. लाइक ये इनके दरमियान जो है इतना इनके दरमियान जो है एवोल्यूशनरी रिलेशनशिप ये ज़्यादा क्लोज है या पसंद ज़्यादा सिमिलर है. अब हमारे पास जो फोर्थ पे क्या हो सकता है कि सी और डी जो हैं वो ज़्यादा क्लोजली रिलेटेड हैं और ए बी और ई एक दूसरे के ज़्यादा हैं.
अब ए बी और ई हम कह सकते हैं ये स्पीशीज जो है सी और डी से डिस्टेंट ही रिलेटेड है, और यहाँ पर इस तरह से करके हमारे पास छह एक ट्रीज के ऑप्शन हैं। अब हमारे पास अगर ए बी सी डी ई ये जो स्पीशीज 5 स्पीशीज हैं इनका अगर हम इनफ डेटा गैदर कर लेंगे, तो वो इनफ डेटा हमें उस डेटा को यूज़ करते हुए अगर हम ट्री कंस्ट्रक्ट करेंगे, तो फिर हम देखेंगे वो डेटा वो ट्री हमें बताएगा कि इन ये जो 6 ट्रीज जो हैं हमने इमेजिन किए हैं कि ट्री इस तरह से हो सकता है, तो लार्ज अमाउंट ऑफ डेटा हमें बता सकता है कि इनमें से कौन सा वाला ट्री करेक्ट है, इज दिस वन दिस वन दिस वन दिस वन दिस वन और दिस वन, बट फॉर दैट वन वी नीड द लार्ज अमाउंट ऑफ डेटा। सो पहली बात ये है कि पॉलीटॉमिस की रीज़न ये होती है कि हमारे पास इतना अच्छा नॉलेज नहीं होता उन स्पीशीज का, और अगर हम उनका डेटा मोर कलेक्ट कर लें तो हम इन पॉलीटॉमिस को रिजॉल्व कर सकते हैं। ओके, द सेकेंड रीजन इज रैपिड स्पेसिएशन। अब रैपिड स्पेसिएशन का मतलब क्या होता है? समटाइम्स अ पॉलीटॉमी मीन्स डेट अ मल्टीपल स्पेसिएशन इवेंट्स हैपन एट द सेम टाइम। अगर आपको स्पेसिएशन का नहीं पता तो मैं आपको बताती चाहूँ, यहाँ पर ये शो कर रहा है ये हमारे पास कॉमन नोड है। अब इस कॉमन नोड से हमारे पास क्या हुआ है, स्पीशी ए और स्पीशीज बी जो है वो अराइज हुई है, तो इसका मतलब है कि कॉमन इंसेस्टर से दो स्पीशीज जो है वो डाइवर्ज हुई है, तो ये क्या है, स्पीसीशन इवेंट के थ्रू हुई है। ठीक है, यहाँ पर यहाँ हमारे पास कॉमन नोड है, इसको हम रूट भी कहते हैं या इसको बेसल नोड भी कह सकते हैं। इस वाली नोड से या इस रूट से हमारे पास दो जो है डाइवर्जेंस आई है, दो तरफ से डाइवर्जेंस आई है, और इस डाइवर्जेंस से क्या हुआ, इस साइड की डाइवर्जेंस से स्पीशीज ए और बी, और इस साइड की डाइवर्जेंस से हमारे पास स्पीशीज सी आई है। तो यहाँ पर क्या है, ये स्पीशीशन इवेंट से ये जो ए की कॉमन इंसेस्टर से देखें, एक इंसेस्टर एक था, एक इंसेस्टर ने कितनी आगे स्पीशीज बनाई है, 3, ए बी और सी, तो अब इसका मतलब है ये क्या है, स्पीशीशन इवेंट के थ्रू आए हैं। ठीक है, दिस इज कॉल्ड स्पीशीशन। सो पॉलीटॉमी में क्या होता है कि हो सकता है कि अगर मल्टीपल स्पेसिएशन एट अ टाइम एट द सेम टाइम इफ़ द मल्टीपल स्पेसिएशन हैपन देन पॉलीटॉमीज जो हैं अराइज हो सकते हैं। इन दिस केस ऑल द डॉटर लिनेजेस आर इक्वली क्लोजली रिलेटेड टू वन अनदर। अब यहाँ पर हो सकता है कि ए बी सी डी ई ये सब के सब जो हैं वो एक ही नोड से क्यों निकल रहे हैं, वी डोंट नो कि विच वन इज़ क्लोज एंड विच वन इज़ डिस्टेंटली रिलेटेड, तो अब इसकी ये रीज़न हो सकती है कि इनके दरमियान स्पीसीशन मल्टीपल स्पीसीशन इवेंट्स जो हैं वो अकर हुए होंगे एट द सेम टाइम, इसकी वजह से इनके दरमियान कोई भी डिफरेंस नहीं है कि कौन सी एक दूसरे से ज़्यादा क्लोज है और कौन सी डिस्टेंट है। सो दीज टू कैन बी अ रीज़न ऑफ पॉलीटॉमस। तो जब हम ट्री कॉन्स्ट्रक्ट कर लेंगे तो उस टाइम पे हमें इस तरह की जो ब्रांचेज कुछ नज़र आएंगी, कुछ इस तरह के पैटर्न नज़र आएंगे, तो आपको इजीली पता लग जाएगा कि यहाँ पर इसका लाइक व्हाट डज इट मीन एंड व्हाट डज दैट मीन। ओके, तो इंटरप्रिटेशन जो है वो इजी हो जाएगी। ओके स्टूडेंट्स, आई होप कि ये आप लोगों के लिए हेल्पफुल रहा होगा, और इन आप लोगों ने इस लेक्चर से पहले अगर पार्ट वन नहीं देखेंगे तो आपको इस लेक्चर की बहुत सी चीज़ें जो हैं वो समझ में नहीं आएंगी, तो इसलिए आपने सबसे पहले पार्ट वन देखना है, उसके बाद इस पार्ट पे आना है। अगर आपको कोई भी क्वेश्चन होगा सो यू कैन इन द यू कैन आस्क इन कमेंट सेक्शन, और यू कैन कॉन्टेक्ट मी थ्रू व्हाट्सएप, नो प्रॉब्लम। ओके, इन नेक्स्ट लेक्चर आई विल टीच यू अबाउट द कंस्ट्रक्शन ऑफ मेथड्स ऑफ कंस्ट्रक्शन ऑफ फाइलोजेनेटिक ट्री। तो इससे पहले कि हम मेथड की तरफ जाएं कि फाइलोजेनेटिक ट्री के मेथड कौन कौन से होते हैं उसको बिल्ड करने के, उससे पहले आपको ट्री के बारे में ये सारी टर्मिनोलॉजीज, ये सारे इवेंट्स, ये सारी टाइप्स, ये सब कुछ बताना चाहिए। ओके, आई होप कि ये आप लोगों के लिए काफ़ी हेल्पफुल रहा होगा। ओके देन, थैंक यू, स्टे सेफ एंड अल्लाह हाफिज़। और स्टूडेंट्स, आप लोग जो मैंने आपको कुछ बुक्स वगैरह रिकमेंड की हुई हैं उसमें भी फाइलोजेनेटिक एनालिसिस का काफ़ी अच्छा लिखा हुआ है, और आपने इस पीपीटी इस लेक्चर के साथ साथ उन बुक्स को भी पढ़ना है। आई नो मैंने आपको एक से दो बुक जो हैं वो शेयर की हुई हैं आपके साथ सॉफ्ट फॉर्म में, तो आपने उनको अच्छे से देखना है और उसको भी लाइक किया आपने ना, अपने नॉलेज को इन्हांस करने के लिए, इंक्रीज़ करने के लिए आपने उसको ज़रूर देखना है। ठीक है, और फिर आपको क्वेश्चन हो तो यू कैन कॉन्टेक्ट मी। ओके दैन, अल्लाह हाफिज़, फाइनली अल्लाह हाफिज़।